ફાફગુલ્લા આર્ટિસ્ટ ગ્રુપ પ્રસ્તુત કરે છે આંખો કી ગુસ્તાખિયા ફાફગુલ્લા એટલે ફાફડાના વચ્ચે ફસાયેલો રસગુલ્લાની ગાથા કથા અને વ્યથા એ બંગાળી અને ગુજરાતી કલ્ચર ભાષા ઇતિહાસ સાહિત્ય અને ખાનપાનના ટોપિક પર ચર્ચાઓ એક એવા મંચ જે આર્ટિસ્ટને ક્રિએટિવ વિચારવાનું મંચ આપે આ ગ્રુપનું પહેલું પ્રોગ્રામનું આયોજન આંખોના ટોપિક પર મસાલા માર્કે રેસ્ટોરન્ટમાં યોજાયો અને રાવલ સ્ટુડિયો ઉત્સવ ઇવેન્ટ एनएकवाड़ा डॉक्टर जंखना डॉक्टर पार्थ ने स्ट्रेटेजिक मीडिया सर्विसेज ने संयुक्त सहयोग थी एक अद्भुत कार्यक्रम योजना शो करके बड़ा अच्छा लग रहा और आगे भी हम इसी एक्टिविटी को करना चाहेंगे और काफी अच्छा लग रहा लोगों को अवेयर करना काफ़ी जरूरी है आजकल और डिजिटल मीडिया इज द बेस्ट वे टू तो एंकरेज पीपल एंड अवेयर नाम रुपेश अग्निजे उत्सव इवेंट ना नाम की हमने म्यूजिकल शोस किए छे जीवा के लगता की राज गरबा और के शादी जैसे घटनाएं ليها તાકા જેવા સુબોજીન સર જોડે છેલ્લા 5 વર્ષથી જોડાયેલો છું અને એનો જે આ વિઝન છે કે જેનાથી હાસી ખુશી થી બધાને અને અને સાવે જુદા જુદા તકફ પર એમાં આ વખત અમને આપ કોમન તકફી બોલે અને એને લીધે અમને આપણે બહુ સારું ફી કર્યું અને હા થી અમે એની સાથે જોડાય ફ્રેન્ડ્સ આઈ એમ ડોક્ટર જંખના મહેશ્વરી મેમિશન વિઝન સેન્ટર ની ડાયરેક્ટર હું Uh, हम लोग मिशन विजन सेंटर में ग्लासेस uh, निकालते हैं नेचुरल तरीके से अहमदाबाद में मैं ये चीज ये जो चीज़ कर रही हूँ बहुत ही न्यू कंसेप्ट है सो so, किसी को भी विजन प्रॉब्लम है सो आई कैन सॉल्व दैट एंड आई एम वेरी फेमस फॉर दैट आल्सो सो वेलकम टू फाफो ग कॉमेडी शो ये जो न्यू कॉन्सेप्ट है कि आंखों की, की गुस्ताखियाँ इस शो से मैं आपको ये कहना चाहती हूँ कि कैसे आप अपनी आंखों का ध्यान रख सकते हैं और किस तरह से उसका केयर रख सकते हैं और अगर आंखों की बहुत सारी आपको प्रॉब्लम है तो आप मिशन विजन सेंटर में बेशक आ सकते हैं जिसमें जिससे मैं आपका आपका का थेरापी करके आपकी आंखों ठीक कर सकती हूँ मेरे साथ आई हैव स्टाफ और वैसे मैं वन मैन वूमन हूं मतलब उस तरह से वन आर्मी हूँ उस तरह से काम करती हूँ क्या है फुली फोकस हमारा आंखों पर ही है इस खूबसूरत दुनिया को हम इसी आंखों से देखते हैं लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आजकल हम इस पर ध्यान नहीं देते बिकॉज ऑफ द लॉस ऑफ स्क्रीन टाइम स्पेशली बच्चों में तो बच्चों के जो चश्मे आ जाते हैं तो उस चीज़ को हम कैसे करेक्ट कर सकते हैं थ्रू नेचुरल थेरापी तो मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ कि आप इस शो से या इस माध्यम से आप अपनी आंखों का ज़्यादा ध्यान रखिए स्क्रीन टाइम से दूर रख रहिए और ज़्यादा आपको आपको आँखों की प्रॉब्लम है तो उसको नेचुरल थेरापी से आप ठीक कर सकते हो